अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक ठाक और खैर खैरियत से होंगे। तो ये देखिए जी, आज है हमारी यहाँ पे बोनफायर नाइट। तो उसके लिए पटाखे पटूके बज रहे हैं। तो हम सोच रहे हैं कि अभी जो है ना बाहर जाएं, और मेरा बेटा भी पीछे टर लगा हुआ है। तो चलिए चलते हैं बाहर। तो इस टाइम जो तुम आवाज़ तो नहीं असी पटाखे नहीं तो पटाखे देखने से जुड़े हैं। तो ये देखें इतना ज़्यादा शोर शराबा हो रहा है, तो हमने सोचा क्यों ना हम लोग जाएँ। तो ये इनका एक त्यौहार होता है जो कि ये लोग मनाते हैं। तो ये देखें, तो जी हम बैठ गए हैं गाड़ी में। तो अभी देखते हैं कि कहाँ पे पटाखे पटूके हो रहे थे, और जैसे जैसे हम अब जाएंगे ना तो हमें कहीं भी पटाखे पटूके नज़र नहीं आएंगे। तो अभी बस देखते हैं। बस एक ही हुई है शुरली सी उठाई ने। किसी जगह बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, किसी जगह कम हो रहे हैं। ये देखिए लोगों ने घरों के अंदर भी ऐसे जो है ना कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा जो लोग होते हैं ना वो हमारे पाकिस्तानी ही ये इस तरह के जो है ना वो करते हैं। और ख़ास तौर पे जब वो आता है ना 50% डिस्काउंट में मिलते हैं, फिर तो क्या ही बात। कितने प्यारे लग रहे हैं। ये देखें, सही हम यहाँ पे पहुँचे ना तो ये बच्चे शच्चे ने लड़के भाग गए यहाँ से। उन्होंने समझा पुलिस आ गई। तो चलिए चलते हैं अब यहाँ से। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है। ये भी आगे घर आ गया, पर आपको नहीं दिसेगा कुछ भी। यार पीछे भी गाड़ी आ गई है। कोई बात नहीं, आने दो। ये यहाँ पे मेरा ख्याल है पटाखे शायद उसके लिए एक लगाते हैं, वैसे ही आग लगी है। ये देखिए बोनफायर, असल ये बोनफायर होती है। हाँ ये देखिए, ये दरख्तों को भी लग सकती है। ये भी कोई छोटे जो है ना पटाखे बजा रहा है। पटाखे होता है। ये अच्छा लग रहा है। आपको स्कूल छोड़े बालू, आपको स्कूल छोड़े? कल जाएंगे? नहीं अभी छोड़ के आते हैं। कल नहीं जाना? कल में जाना है। ओके, कल में जाएंगे, ठीक है। कल आपकी चीटर को कहेंगे ना कि आपके लिए स्कूल खोल दे। स्कूल ओपन है? नहीं अभी ओपन है। ओके, ये देखिए, ये देखो बालू ये देखो, ये देखो। ये ये बेचारों के ख़राब है मेरा ख्याल है। ये बस इतने ही जा रहे हैं। मोड़ के वापस उधर ले जाए। बेचारे बड़ी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये है कि ये हो नहीं रहे। ये लगता है 50% से भी हाफ थे। ये फ्री में आए हैं, फ्री में। कितने अच्छे लग रहे हैं। हर तरफ है ये खूबसूरत सा समा। और ये देखिए, पागल हो गए। ये सर्दियों में इसलिए करते हैं ताकि जो है ना लोग घरों में घुसे होते हैं ना, तो इस टाइम बाहर निकल आए। और ये देखें खूबसूरत सी पटाखे। कुछ नहीं होता हमारी गाड़ी को लग जाता है और फट भी जाएगी। वो वैसे भी किसी गाड़ी के नीचे चला गया था पहले। ये बस इधर ही बंद हो गया है। शक्ल नहीं दिखना चाहिए, से नजर है और पीछे इस तस्वीर में क्या है कि ना ये शादियों में ऐसे इस तरह के होते थे शादियों में। ये बड़े ज़बरदस्त लगते हैं, ऐसे प्यारे लगते हैं। और खासे में वो देखो कौन सा लगा। ये देखो भला, वो छोटा भला नाइश है पीछे खड़ा। भला। ये बस हम जो है ना 1 घंटा लूट करके जो है ना वापस आ गए हैं। तो ये देखें धुआं कितना ज़्यादा हो रहा है।
और अभी भी बहुत सारी जगह पे ये पटाखे हो रहे हैं। हमारी इसी साइड पे ज़्यादा ही हो रहे हैं, हम लोग उधर आगे गए उधर इतनी ज़्यादा नहीं थे। तो यानी कि ये मना रहे हैं बोनफायर नाइट, क्योंकि यहाँ पे सर्दियों में जो है ना कोई भी एक्टिविटीज़ नहीं होती, तो उसकी वजह से ना लोग फिर ये इस तरह के जो है ना त्यौहार करते हैं, मनाते हैं यहाँ पे। आजकल तो पाकिस्तान में भी मनाते हैं, यहाँ पे क्या। तो खैर बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, मुझे तो बहुत अच्छे लगते हैं। तो बस अभी हम घर आ गए हैं। तो अगर आपको मेरी ये चवल सी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना। कंजस लग मैं लेती हूँ आपसे इजाज़त। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टाटा।